अरे यार बाइक में से फिर आवाज आ रही है। अभी कल तो उसको ठीक करवाया था मैंने, मैकेनिक बिना, फिर लेके जाना पड़ेगा मैकेनिक के पास मुझे से। अरे चिट्टे उस्ताद क्या हाल है यार, जरा बाइक तो चेक कर दे। बड़ा भैया बस 2 मिनट दीजिए मुझे, 2 मिनट का काम है ये बस। 2000 years later. अरे बड़ा भैया इसका तो ब्रेक शू भी खराब है, इसका तो ड्रम भी खराब है, इसका मैं इसका इंजन तो खत्म है, इसकी लाइटें भी खत्म है। क्या चलाते रहे हो इसको? अबे इतना तो खड्डों में मारा ही नहीं था इसे। Meanwhile, mechanic in parallel universe. अरे भैया इसका बस चैन टाइट होगा, ऐसे 2 मिनट में ठीक हो जाएगा, मसला ही नहीं है। ये लो टक टक जाओ यार, हो गया ये लो भाई।